ये 13 फीट दीवार है, इस पे सारा पाइप रन कर रहा है। और यहाँ से नीचे हमारे 2 BHK कॉमन बाथरूम के लिए पाइप जा रहा है नीचे। 12 मंजिल की बिल्डिंग है। ये हमारा 2 BHK टॉयलेट के लिए लाइन इधर से जा रही है शाफ्ट में, शाफ्ट से स्टेक लाइन ये इधर जा रहा है। देखो जी, दिख रहा होगा। ये सीधे 12 मंजिल नीचे सारे बाथरूम कनेक्शन करते हुए जा रही है। ओके गाइस।